अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूं आपका अपना राना इरफान। आप दे रहे हैं मेरा चैनल राने का बिज़नेस लाइव, जिसमें हम आपको छोटे छोटे बिजनेस आइडिया और अपने घर के जो पालतू जानवर पेट्स और अपने मुर्गियों शुर्गियों और अपने बतखों अपने बर्ड्स का जो हमने सेटअप लगाया हुआ है उसका शो करवाते हैं और आपको भी दिखाते हैं, और साथ साथ हम खुद भी सीखते हैं, आपको भी सिखाते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, आपके लिए भी मेरे लिए भी। आज इनका दूसरा दिन है छत के ऊपर। तो जैसे ही मैंने आपको कल भी बताया था कि मैं इनको दोपहर के टाइम ऐसे धूप वगैरह लगवा लिया करूँगा, तो दोस्तों जैसे ही मैं इनको लेके बाहर आता हूँ तो ये अपना जो है दूसरा दिन था इनका। तो ये आज उस कल से भी ज़्यादा खुश थे, हैप्पी थे, क्योंकि ये सारा दिन छोटे से केज में बंद थे। तो आज इनको मैं जब बाहर निकाला है तो आज बहुत हैप्पी थे। तो दोस्तों, आपको ये दिखाने का मकसद है कि ये आप देख सकते हैं कि इनको बाहर को छोड़ना भी बहुत अच्छा है, एक जो है फ़ायदा होता है, इनको बीमारी वगैरह कम लगती हैं। वैसे जो मैं केजी सिस्टम लेके आया हूँ उसमें तो ये है कि 90% जो है वो बीमारी तो आ ही नहीं सकती। 10% हम कह नहीं सकते, क्योंकि जानदार चीज़ है, बीमारी आ भी सकती है, कुछ भी हो सकता है, इंसान इधर बीमार हो सकता है। तो फिर ये फिर छोटे से जान है, और इनकी पता है आपको छोटी सी जान होती है ये तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको दिखाया कि ये आज पहले से भी ज़्यादा हैप्पी थे। लेकिन आज ये इनका Oh ये जो माहौल मैंने my देखा कि यार जब ये god. मैं इनको बाहर छोड़ा ना, तो ये मतलब कि दाना और पानी नहीं पी रहे थे। ये बाहर निकल के ना, वो आगे आपको दिखाएंगे वीडियो में कि जो दरख्त के जो पत्ते पड़े हुए थे नीचे, मैंने सफाई की थी कल की, जो इनकी की हुई थी वो मैं फेंकी नहीं थी, मैं वो सफाई करके मैं साइड में लगा दी। वो उस मिट्टी और रेत और वो पत्तों के अंदर जाके ऐसे खेल रहे थे, एंजॉय कर रहे थे, उससे खुश हो रहे थे कि बता नहीं सकता मैं आपको। तो खैर, इनकी खुशी है, इनको पता हो, ये आपस में पता नहीं क्या बातें करते रहते हैं, खुश रहते हैं, बाहर खुश रहें। तो अच्छा दोस्तों, जो मैंने अपने घर में सेटअप लगाया है, जो आपके मैं कह रहा था पिछले में, तकरीबन मेरी ये 20 या 21, हाँ 21 दिन से मैं कह रहा हूँ, क्योंकि आज में 22 डेज़ है हो गए हैं मेरी माशाल्लाह, यूट्यूब के ऊपर, फेसबुक के ऊपर और इंस्टा और टिकटॉक के ऊपर। तो ये मेरी 22वीं वीडियो चल रही है, मेरा 22वां व्लॉग भी चल रहा है इसमें। इसका मतलब यही है तो दोस्तों, ये अब मैं आपको बताता हूँ कि 22 दिन मुझे लगे हैं यहाँ तक पहुँचने में, कि मैं अपने घर में जो अपना शेड और सेटअप बनाना चाह रहा था वो माशाल्लाह से मैं ले आया हूँ घर। अगर आप दोस्तों को किसी को मेरे घर का सेटअप देखना है तो प्लीज़ मेरे, मैं आपको कह रहा हूँ, मेरे अकाउंट को, मेरे चैनल को और मेरे पेज को शेयर, सब्सक्राइब और फॉलो करें। और कमेंट्स में बताएं कि आपने अगर मेरा सेटअप देखना है, जो मैंने अपने घर में मुर्गियों और बटेर का सेटअप लगाया है। अगर जिस भाई ने मेरा सेटअप देखना हो वो मुझे कमेंट में बताए, तो इंशाल्लाह कल की वीडियो मुझे आपने आज कमेंट में बताना कि कल की वीडियो में आपको सेटअप दिखाऊं कि नहीं, या आज आपका होगा कि आज आप मुझे बताएंगे तो कल की मैं वीडियो अपने सेटअप की दिखाऊंगा। तो ये थी आज की मेरी वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़ तब तक के लिए। और आप मेरी जो वीडियो है वो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और फॉलो और कमेंट्स में बताना लाजमी भूलिएगा ना।